अयोध्या पर फैसला आने के पहले उत्तर प्रदेश के सभी संवेदनशील जिलों में सतर्कता बरती जा रही है। बुधवार को गोरखपुर में भी पुलिस लाइन परेड ग्राउंड पर पुलिसकर्मियों ने दंगा नियंत्रण को लेकर मॉक ड्रिल का आयोजन किया। इस आयोजन में दंगा भड़काने से लेकर उसे नियंत्रित करने का रिहर्सल पुलिसकर्मियों द्वारा किया गया। गोरखपुर के पुलिस परेड ग्राउंड में दंगा रोकने को लेकर मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। इस मॉक ड्रिल में किस तरह से दंगे की आग सुलगती है और शहरी उसकी चपेट में आ जाता है, इसका मंचन किया गया। परेड ग्राउंड में ठीक ऐसी ही स्क्रिप्ट तैयार की गई। उसके बाद वहां पहुंचे पुलिस के आला अधिकारियों ने दंगाइयों को समझाने बुझाने का प्रयास किया, लेकिन दंगाइयों के रोल में अभिनय कर रहे पुलिसकर्मियों को समझाने का प्रयास असफल हो गया। उसके बाद पुलिस वालों ने आला अधिकारियों के निर्देश पर दंगा का नियंत्रित किया। इस मौके पर एसपी नॉर्थ अरविंद पांडे, एसपी साउथ विपुल कुमार श्रीवास्तव सहित विभिन्न थानों के थाना प्रभारी और पुलिसकर्मी और महिला सिपाही शामिल रहे। इस संबंध में गोरखपुर से बात करते हुए एसपी नॉर्थ अरविंद पांडे ने बताया। 70 गज 100 गज रखिए। टीयर गैस का इस्तेमाल किया गया, फिर भी विद विरोध सम्मेलन तितर बितर नहीं हुआ। रबड़ बुलेट को कम से कम 40 गज पर रिकोचिट कराया जाता है। रिकोचिट कराने के बाद वो खुद अपने रुख में परिवर्तन करता है। एक आदमी को लगता है, फिर दूसरे को, तीसरे को, इस तरह से कार्रवाई करता है। अगली पार्टी टीयर गैस का इस्तेमाल करने, रबड़ बुलेट का प्रहार करने के बावजूद भी विद विरोध सम्मेलन तितर बितर नहीं हुआ। बेद पार्टी तैयार हो जाइए एडवांस, और थोड़ा फैलाव में रखिए, फैलाव में फैलाइए उनको कम से कम। बेद पार्टी एडवांस जाइए। चलाएंगे और अपने मुंह से मार मार की आवाज बोलेंगे। विद विरोध सम्मेलन ईंट पत्थर का प्रयोग करते हुए यहां तक आशा लग रही है कि यह विद विरोध सम्मेलन किसी की जान माल को ले लेगा। पार्टी का प्रयोग करने के बावजूद भी विद विरोध सम्मेलन तितर बितर नहीं हुआ। जान माल पर दिल की सबसे महत्वपूर्ण पार्टी होती है। जो इस दिल की सबसे महत्वपूर्ण पार्टी होती है फायर पार्टी, जिसको फलक फायर पार्टी माना है। तोड़ फोड़ की कार्रवाई तो कर ही रहा है, संभवतः हो सकता है कि किसी की जान भी न ले ले। अब ऐसी स्थिति में इनके ऊपर फायर की कार्रवाई, फायरिंग पार्टी को रिलीजिंग लाइन पर लाते हुए इस पार्टी के कमांडर है एससीपी श्री ओम प्रकाश सिंह। हाँ शाबाश। बलवाइयों, तुम्हारा सम्मेलन विद विरोध सम्मेलन घोषित कर दिया गया है। भाग जाओ, नहीं भागोगे तुम पर होगा। भाग जाओ, भाग जाओ, भाग जाओ। बलवाई नहीं भाग रहे हैं। चैलेंज देने के बावजूद भी बलवाई बिल्कुल तितर बितर नहीं हो रहे हैं। कमांडर द्वारा संकेत से फायर की कार्रवाई की जाएगी। तुरंत नीचे लाइए। नहीं की, चलिए ठीक है। बिल्कुल फायर कंट्रोल नहीं हो, फायरिंग के बाद भी बिल्कुल अभी तितर बितर नहीं हो रहा है। रोड फायर खाली कर की कार्रवाई कराइए। बाजू से बनवा दीजिए इनसे। आप आगे हो जाइए।
निरीक्षण फायर किए जवानों के राइफल का निरीक्षण करते हुए, जैसे ही निरीक्षण करते हुए नंबर 1 सैनिक से तीसरे के पास जाएंगे। एक का काम होगा बोल्ट चला ले जाइए। एम्बुलेंस पार्टी क्यों नहीं आप लोग ले जा रहे हैं? एम्बुलेंस ले जाइए। एम्बुलेंस वीडियोग्राफी उसी में वीडियो का काम कर रही है। अब अगला काम कराइए व्यक्तिगत रिपोर्ट। आगे जाइए ओम प्रकाश साहब, आगे जाइए आप। बगल शस्त्र में व्यक्तिगत रिपोर्ट पूछिए इनसे। विश्राम बनाओ। कमांडर द्वारा, अब कमांडर महोदय द्वारा गार्ड को सावधान करा करके कंधे से कराया जाएगा। कमांडर द्वारा इस ड्रिल की पूरी ये नागरिक पुलिस चीरघर के लिए प्रस्थान कराया जा रहा है। कमांडर द्वारा रिपोर्ट प्रस्तुत की जा रही है, जिसमें बलवाइयों अपना उद्देश्य पूर्ति के लिए सरकारी संपत्ति को व जान माल की सुरक्षा को खतरा पहुंचा रहे थे तथा मौके पर सक्षम अधिकारी द्वारा फायर करने का आदेश दिया गया, जिसमें 4 गोलियां फायर किया गया, जिसमें 2 मरे तथा 2 घायल हुए। घायलों को एम्बुलेंस के द्वारा सिविल अस्पताल रवाना किया गया तथा मृतकों को चीर फाड़ घर के लिए रवाना किया गया। श्रीमान जी मौके पर फिस्ट टिकट लगा दी गई है। श्रीमान जी की सेवा में रिपोर्ट प्रस्तुत है। अपना काम करते हैं तो हमें उम्मीद है इससे आपने काफी कुछ सीखा होगा और इसी तारतम्य तो 100 से 120 मीटर जाएगा सेल आपका। उसी प्रकार से 80-90 डिग्री पर करेंगे तो 60 से 70% होगा। तो हमारे इंचार्ज साहबान से, प्रभारी साहबान से या मुझसे स्वयं आप पूछ सकते हैं और आप अपने अपने आम सबमिशन भी चेक कर लीजिएगा, निकल लीजिएगा सर। फोर्स को स्पेशली बुलाया गया था ये प्रशिक्षणार्थियों की, तो जो बॉलर ड्रिल की ट्रेनिंग हम कराते ही रहते हैं। आप सभी अवगत हैं कि आसान परिस्थितियों में लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, इसलिए अपने अपने थाना क्षेत्र के बॉलर उपकरणों के साथ आपको यह लाइन बुलाया गया। अपने जो है हथियारों को एक बार पुनः चेक करवा लें। थाने पे जो एमुनेशन है, आर्मोरर यहाँ है। किसी को खोलने जोड़ने या अस्त्र के प्रयोग के बारे में अभी भी कोई शंका हो तो वो जो है आर्मोरर से पूछ लेगा। आप लोग जो है जाके अपने अपने थानों पे जो है इस ड्रिल का जो है एक बार हम लोग करते ही रहते हैं, इसका फिर अभ्यास कराएंगे और उम्मीद करूंगा कि हमारे जनपद की पूरी पुलिस जो है एकदम मुस्तैद और चाक चौबंद रहेगी। तो ये जो थाना से फोर्स आई हुई है, ये जो है अपने वेपन्स के बारे में एक एक बार जो है उसका खोलना जोड़ना, एमिनेशंस को चेक करा लीजिए। आर्मोरर जो है आपके सामने आएंगे और जो ज्ञान आप लेके गए हैं वहां जाके भूल मत जाइएगा। एक थाने पे जो है एक बार फिर जो है चीजें हम लोग करते रहते हैं, इनका जो है फिर एक बार रिवाइवल बहुत जरूरी है। इसके साथ साथ अनुरोध करूंगा कि अपने से कुछ कहना चाहें तो के रूप में यहाँ पे बनाया है। आपको जाके इस थाने पे अपने नीचे के जो और अधिकारी हैं या समकक्ष अधिकारी हैं उनको आप बताएंगे और ये रिहर्सल अभी आगामी 1-2 दिन के अंदर सभी थानों पे फिर से होगा। तो आप लोग लोकल स्तर पे इस चीज़ को बताइए। अभी मेरा केवल इतना कहना है कि अपने जो एमिनेशंस हैं उसको चेक कर लीजिए, जो एक्सपायरी डेट के हैं वो आर्मोरर से मिलके उसको चेंज करवा लीजिए और करवा के ही वापस जाएंगे। किसी को कोई कंफ्यूजन होगा, इस जो अभी एक तारतम्यता बताई गई कि पहले क्या यूज किया जाता है फिर क्या किया जाता है, उस चीज़ में अगर कोई कंफ्यूजन हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। आप लोग उसको नोट कर लीजिए कि क्या होना चाहिए पहले, हर जगह क्या कमांड होती है, कमांड्स को जानना चाहिए। क्योंकि इसमें जहाँ ज़रूरत है, मान लीजिए रबर बुलेट की ज़रूरत है, वहाँ पे आपने फायर कर दिया, तो ऐसा होना नहीं चाहिए। हर स्टेज को जो प्रॉपरली बताया गया उसको पालन करिए और यही चीज़ जाके आप लोग अपने थाने पे कल परसों में अपनी रिहर्सल करवाइएगा। सबको बताइएगा कि तब ये बताया गया है और ये भी कहा गया है कि 1-2 दिन के अंदर ये जितने लोग हैं सारे लोग इस चीज़ का अभ्यास करें। कोई कंफ्यूजन हम सब पे जाइए। बलवा
रिवॉल्वर ड्रिल का अभ्यास कराया गया, तो अपने प्रशिक्षणार्थियों के लिए हम लोग करवाते ही हैं, लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हैं कि माननीय उच्च न्यायालय के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के परिप्रेक्ष्य में परिस्थितियों में संवेदनशीलता है, इसलिए जो है हम लोगों ने सारे थानों की फोर्स, उत्तरी और दक्षिणी क्षेत्र के जो थानों की फोर्स भी बुलाई गई है अपने एंटी राइट इक्विपमेंट्स के साथ। इन सब के जो है एंटी राइट इक्विपमेंट्स की जो है साफ़ सफाई और जो है तैयारी की दशा देखी जाएगी और इनके माध्यम से जो है सभी थानों से जो है तैयारी कराई जाएगी। पुलिस जो है किसी भी स्थिति से निपटने के लिए एकदम चाक चौबंद है।